Good morning, children. Let's begin with today's class for the subject Fundamentals of Nursing. And first of all, I would like to tell you that what topic I was taking. Obviously, you people know. I would like to remind you once. I was taking deep breathing and coughing exercises, and the topic comes under the main topic, that is the care of the patient with dyspnea. Okay, under this main topic, this is a subtopic, like the oxygen administration was and the rest steam inhalation was. So similarly, this is also a topic which comes under that, and this topic I did start yesterday, and the things which I did tell in this particular topic is, first of all, that what is deep breathing and coughing exercises, what is breathing. Then I told you about the organs which are involved in breathing. Then the organs were nose, trachea, diaphragm, lungs. Then I told you about the breathing process, how do we inhale air and how does it goes into the lungs. I told you about that. Then I told you about the goals of the breathing exercises. Then I did tell you about the principles of the breathing exercises. Then guidelines for teaching about the breathing exercises. Then some precautionary measures, about that I did tell you. Indications I did tell you. Contraindications. Then types of breathing exercises. From here we need to start from today. We will be starting. So in the types of exercises, I told you that the very first exercise is the diaphragmatic exercise. Next is glossopharyngeal exercise. Next is pursed lip exercise. Then, or you can say pursed lip breathing, diaphragmatic breathing, glossopharyngeal breathing, pursed lip breathing, segmental breathing. And under segmental breathing also, it included the lateral costal expansion, then posterior basal expansion, then apical breathing. Okay, so these were the exercises which we will be dealing one by one from today. Okay, so the very first is diaphragmatic breathing. Diaphragmatic breathing हमारा क्या होता है? कल I told you that what is diaphragm. Diaphragm basically is a muscular structure that separates the thoracic cavity from the abdominal cavity. That I did already told in the last class. I did tell you. So now in diaphragmatic breathing, what happens? The diaphragm is there, and we are using this diaphragm to control the breathing. We are asking the patient to control the diaphragmatic movement in order to control the breathing of the person. ठीक है, मेनली सबसे पहले ये जानना आपका जरूरी है कि डायफ्राम हमारा जो है ये प्राइमरी मसल है जो कि ब्रीदिंग में हेल्प करता है. ठीक है, दैट इज अ प्राइमरी मसल विच हेल्प्स इन ब्रीदिंग, मेनली इन इंस्पिरेशन. इंस्पिरेशन मतलब इनहेलेशन. तो मेनली इनहेल करने में, इंस्पायर करने में डायफ्राम हमारा एक प्राइमरी मसल है विच हेल्प्स. ओके, एंड डायफ्राम हमारा क्या होता है? ये हमारी ब्रीदिंग को कंट्रोल करता है इनवॉलेंट्रली. हमें पता नहीं चलता है कि ऐसा हो रहा है, बट द डायफ्राम कंट्रोल्स द ब्रीदिंग एंड और इस एक्सरसाइज में मेनली हम क्या करते हैं? पेशेंट को सिखाते हैं हाउ टू कंट्रोल हिज डायफ्राम इन ऑर्डर टू मेंटेन अ प्रॉपर ब्रेथ. पेशेंट को ये सिखाते हैं कि सही से सांस लेने के लिए वो डायफ्राम को खुद के कैसे कंट्रोल कर सकता है. ठीक है, देन डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस हमारी लंग्स को मोबिलाइज करने के लिए भी हेल्पफुल है. मोबिलाइज कैसे? मतलब लंग्स को चलाने के लिए नहीं, लंग्स को एक्टिविटी करने के लिए, मोबिलाइज करने के लिए. जैसे हम इनहेल करते हैं तो क्या हुआ? लंग्स हमारा बाहर को आया होगा. जब हमने एक्सहेल किया तो इट गेट्स इन, कॉन्ट्रैक्शन, रिलैक्सेशन, दैट काइंड ऑफ अ थिंग, रिलैक्सेशन एंड कॉन्ट्रैक्शन. सो दैट हैपेंस. तो लंग्स को मूवमेंट करने में भी दिस इज helpful. Fine. Now I will be telling you about the procedure of the diaphragmatic breathing. Procedure में सबसे पहले हमें क्या करना है? We have to make the patient to be in a comfortable position. Relaxed position में रखना है, comfortable position में रखना है, किसी स्ट्रेस में नहीं रहना है पेशेंट को. That we have to tell. Basically the position which we are giving to the patient for the diaphragmatic breathing is the semi-Fowler's position. Semi-Fowler's position हम क्यों देते हैं? क्योंकि first of all it helps in the expansion of thoracic cavity. सेकेंड ऑफ ऑल के सेमी फाउलस पोजीशन में ग्रेविटी भी हेल्प करती है पेशेंट को डायफ्राम को मूव करने के लिए. ग्रेविटी ऑल्सो हैज इट्स इफेक्ट. ग्रेविटी ऑल्सो असिस्ट्स. ओके, द ग्रेविटी ऑल्सो बेसिकली असिस्ट इन दिस पर्टिकुलर प्रोसीजर. सो द बेस्ट पोजीशन टू गिव इज अ सेमी फाउलस पोजीशन. देन
इस पर्टिकुलर प्रोसीजर में डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग, जैसे कि नाम कह रहा है, इसमें हम डायफ्राम को यूज करके ही ब्रीथ करने की बात कर रहे हैं। डायफ्राम मसल, जो हमारी डायफ्रामेटिक मसल्स हैं, सिर्फ उनको यूज करके ब्रीथ करने के लिए बोल रहे हैं। सो इफ वी नोटिस एनी काइंड ऑफ अदर मस्कुलर इन्वॉल्वमेंट के ब्रीथ करते टाइम पे दूसरे मसल्स भी हमारे एक्टिवेट हुए हैं या दूसरे मसल्स हमारे पार्टिसिपेट कर रहे हैं ब्रीदिंग में, तो हमें उसी वक्त पेशेंट को रोकना है एक्सरसाइज करने से और हमें पेशेंट को कुछ रिलैक्सेशन टेक्निक्स देनी है। उसके बाद वापस से हम ये एक्सरसाइज को शुरू कर सकते हैं। ओके, वी डू नॉट हैव टू इन्वॉल्व एनी अदर एक्सेसरी मसल्स, वी ओनली हैव टू इन्वॉल्व द डायफ्रामेटिक मसल्स फॉर द ब्रीदिंग। ओके, तो इसको करने के लिए हम क्या करते हैं, वी हैव टू प्लेस आवर हैंड ओवर द अब्डोमेन ऑफ द पेशेंट। ये हमारा जो है, यहाँ पे हमारा फॉर्म होता है कोस्टल मार्जिन। ठीक है, आई विल बी शोइंग यू। ये यहाँ पे आपका फॉर्म होता है कोस्टल मार्जिन। ठीक है, जहां पे ये आर्क बनता है, ये ऐसा करके आप देखोगे तो यहाँ पे एक आर्क बनता है। ठीक है, सो ये हमारे होते हैं कोस्टल मार्जिन्स। सो इन कोस्टल मार्जिन्स में वी हैव टू कीप आवर हैंड, yeah, so in coastal margins पे what we will do, we have to keep our hand over the abdomen। ये coastal margin पे रखते हुए अपने हाथ को हमें रखना है। and we have to ask the patient to breathe slowly and deeply। यहाँ पे हमने अपना हाथ रखा, फिर पेशेंट को हम बोलेंगे slowly और deeply breathe करे। slowly और deeply का क्या मतलब है, like that, slowly और deeply, जितना वो ज्यादा सांस ले सकता है। तो slowly and deeply we have to ask the patient to take a breath via nose। मुंह से नहीं लेना है, nose के थ्रू पेशेंट को बोलना है। and while the patient is breathing, while the patient is slowly and deeply breathing, तो पेशेंट को बोलना है कि he has to keep his shoulder relaxed। okay, so when the patient is breathing slowly and deeply, you have to tell the patient that the patient is not supposed to move his shoulders या chest। अपर चेस्ट को और शोल्डर को पेशेंट मूव नहीं कर रहा होगा। ठीक है, जैसे कि ये नहीं करना है। इसमें क्या हुआ, अपर चेस्ट भी मूव हुआ और और शोल्डर्स भी मूव हुए। सो पेशेंट डज नॉट हैव टू डू दिस थिंग, पेशेंट विल नॉट बी डूइंग इट। पेशेंट को क्या करना है, स्लोली और डीपली ब्रीथ तो करना है, बट शोल्डर्स और चेस्ट को इन्वॉल्व नहीं करना है। आई एम शोइंग यू हाउ, ऐसे। ठीक है, स्लोली और डीपली करना है, पर ये पूरा उठा करके नहीं करना है। ओके, सो द यू हैव टू आस्क द, आई विल बी रिपीटिंग माई सेल्फ, एक बार ये खत्म करके वापस से आई विल बी रिपीटिंग। ठीक है, सो पेशेंट को हमें बोलना है कि स्लोली और डीपली पेशेंट को इनहेल करना है। एंड वाइल द पेशेंट इज इनहेलिंग और इंस्पायरिंग, एट दैट पर्टिकुलर टाइम द पेशेंट इज नॉट सपोज टू मूव हिज शोल्डर्स और द चेस्ट, whereas the patient's abdomen is going to rise। जब हम सांस लेते हैं तो क्या होता है, हमारा abdomen बाहर को आता है, जब सांस छोड़ते हैं तो अंदर को जाता है। ठीक है, कई बार क्या करते हैं हम चेस्ट को, नहीं एक्चुअली मैंने उल्टा बोला, जब हम सांस ले रहे होते हैं तो abdomen अंदर जाता है और चेस्ट को हम बाहर लेकर के आते हैं। ये पेशेंट को नहीं करना है। पेशेंट को करना क्या है, व्हाट यू हैव टू टेल टू द पेशेंट दैट व्हाइल द पेशेंट इज ब्रीदिंग स्लोली एंड डीपली, द चेस्ट एंड द शोल्डर्स विल नॉट मूव। ओके, वेयरएज द abdomen हैज टू मूव। जैसे कि, ठीक है, ही हैज टू ट्राई कि जिस टाइम पे वो सांस ले रहा हो उस टाइम पे शोल्डर्स और चेस्ट ना मूव करे, स्लोली और डीपली वो इनहेल करे और उस टाइम पे abdomen को बाहर को आना है। द abdomen हैज टू राइज। ओके, उसके बाद आप पेशेंट को बोलोगे कि स्लोली ही पेशेंट क्या करेगा, उस एयर को वो बाहर निकाल देगा और बाहर निकालते वक्त भी द एक्सपायरेशन हैज टू बी इन अ कंट्रोल्ड मैनर। ऐसा नहीं है कि इनहेल किया झटके से छोड़ दिया, नहीं, एक्सपिरेशन को भी उसको कंट्रोल्ड मैनर में होना चाहिए एंड द एक्सपिरेशन विल हैपन फ्रॉम द माउथ। ठीक है, इनहेल किया था नोज से, एक्सपायर करेंगे माउथ से। नाउ आई एम रिपीटिंग इट। What you have to do, first of all, the patient will be in a comfortable position, that is a semi-fowlist position, and you have to ask the patient, you have to keep your hand over the abdomen of the patient, coastal margin पे आप अपना हाथ रख सकते हो। उसके बाद आप पेशेंट को बोलोगे कि the patient has to take a deep breath, and while the patient is taking a deep breath, deep and slow breath, of course, slow and deep, okay, and while the patient is taking this breath slow and deep, the patient is not supposed to move his shoulders or his chest। shoulders और chest को वो नहीं move करेगा। abdomen has to rise। आपने अपना हाथ भी यहाँ पे इसीलिए रखा है ताकि आप abdomen का movement देख सको। ठीक है, so the abdomen has to rise, not the shoulders or the chest।
एंड वाइल उसके बाद जब पेशेंट ने पूरा ब्रेथ ले लिया, ये मेरा तो अभी शोल्डर मैं मूव कर रही हूँ क्योंकि मैं दिखा नहीं पा रही हूँ आपको अब्डोमेन का राइज, ठीक है। सो पेशेंट ने एक बार जब स्लोली और डीपली ब्रेथ इनहेल कर लिया, उसके बाद यू हैव टू आस्क द पेशेंट टू एक्सपायर इट स्लोली। उसको वो एक्सपायर करेगा। एक्सपायरेशन के लिए भी इट हैज टू बी कंट्रोल्ड, ये नहीं कि झटके से छोड़ दिया या फिर कैसे भी। एक्सपायरेशन ऑल्सो हैज टू बी वेरी कंट्रोल्ड एंड वाइल द पेशेंट इज एक्सपायरिंग ही हैज टू एक्सपायर इट विद हिज माउथ। मुंह, नाक से सांस लेनी है, मुंह से निकालनी है, ओके। सो इस एक्सरसाइज को पेशेंट को हमें 2 से 4 बार करवाना है, ओके। एंड अगर पेशेंट को लग रहा है कि पेशेंट अपना डायफ्राम नहीं यूज कर पा रहा है प्रॉपरली, सो पेशेंट को हम ये भी बोल सकते हैं, अगर पेशेंट को लग रहा है कि अपना डायफ्राम अच्छे से यूज नहीं कर पा रहा है, तो पेशेंट को ये बोल सकते हैं कि ही हैज टू इंस्पायर क्वाइट अ लॉट ऑफ टाइम्स इन अ स्निफिंग मैनर, ठीक है। स्निफिंग मैनर में उसे कई बार इंस्पायर करना है। स्निफिंग मतलब जैसे हम सूंघते हैं कोई चीज, लाइक दैट, ठीक है। स्निफिंग मैनर में उसे कई बार कुछ सक्सेसिव टाइम्स तक उसे इंस्पायर करना है। उससे क्या होगा, जो डायफ्राम है हमारा वो एक्टिवेट होगा, पार्टिसिपेशन उसका ज्यादा होगा, ओके। दैट कैन बी डन, ओके। एंड अगर पेशेंट को उसके बाद फिर अगर आपने एक बार सही से किया, आपको पता है द पेशेंट इज एबल टू डू, देन द पेशेंट कैन सेल्फ मॉनिटर, ओके। द पेशेंट कैन सेल्फ मॉनिटर हिमसेल्फ एंड ही कैन कीप हिज ओन हैंड एंड ही कैन बी टेस्टिंग हिमसेल्फ फॉर द मूवमेंट ऑफ द अब्डोमेन, ओके। सो और हाँ, पेशेंट अपने आपको ये भी पेशेंट खुद से देख सकता है कि अब्डोमेन पे हाथ हमने क्यों रखा है, ये देखने के लिए कि अब्डोमेन की जो मसल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट तो नहीं हो रही हैं। अब अब्डोमेन का कॉन्ट्रैक्शन हमें कैसे पता चलता है, जब आप खांसते हो तो आप देखोगे कि क्या होता है, अब्डोमेन आपको हार्ड सा लगता है उस टाइम के लिए। क्यों हार्ड लगता है, आप खुद का हाथ रख के एक बार खांस करके देखना, ठीक है। उस टाइम जैसे, या फिर अगर वॉमिटिंग होती है कभी, तब भी आप ये चीज देख सकते हो कि अब जो अब्डोमिनल मसल्स होती हैं दोज गेट्स कॉन्ट्रैक्टेड, वो कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती हैं, कॉन्ट्रैक्ट हो जाती हैं। सो उस कॉन्ट्रैक्शन के लिए भी द पर्सन कैन सी फॉर हिमसेल्फ, ठीक है। सो दीज थिंग्स द पेशेंट कैन फाइंड फॉर हिमसेल्फ। एंड ये जो कॉन्ट्रैक्शन है एब्डोमिनल मसल्स का, ये तब होता है जब जब एक्सपायरेशन कंट्रोल्ड होता है। तो उसका एक्सपायरेशन कंट्रोल्ड है या नहीं, क्योंकि एक्सपायरेशन को भी हमें कंट्रोल रखना था ना, तो एक्सपायरेशन उसका कंट्रोल्ड है या नहीं ये उसे तब पता चलेगा जब अगर उसने एब्डोमेन पे अपने हाथ रखा है और वो जिस टाइम पे एक्सपायर कर रहा है, एक्सहेल कर रहा है, उस टाइम पे एब्डोमिनल मसल्स जो है वो कंस्ट्रिक्ट कर रही हैं, ठीक है। सो उसकी वजह से वो समझ सकता है कि अभी जो उसका मूवमेंट है वो सही से हो रहा है, ओके। सो दिस कैन बी डन। एंड उसके बाद वंस द पेशेंट इज एबल टू परफॉर्म दिस एक्सरसाइज, देन वी कैन बी ट्राइंग विद द डिफरेंट अदर पोजीशंस, जैसे कि सुपाइन पोजीशन और सिटिंग पोजीशन, स्टैंडिंग पोजीशन। तब इन पोजीशंस में भी इस एक्सरसाइज को फॉलो किया जा सकता है, ओके। सो नाउ द नेक्स्ट इज, so this was about the diaphragmatic breathing. Now the next is resisted diaphragmatic breathing. Sorry. So the next is diaphragmatic breathing, okay. So in diaphragmatic breathing what happens, here also the patient will be using the diaphragm, but over the diaphragm the patient will be keeping some sort of weight, ठीक है। कुछ कम सा कुछ वजन पेशेंट रखेगा अपने डायफ्राम के ऊपर, अपने एब्डोमेन के ऊपर, ओके, टू स्ट्रेंथन और टू इम्प्रूव द एंड्योरेंस ऑफ द डायफ्राम। डायफ्राम को और ज्यादा एक्टिवेट करने के लिए, यू कैन से डायफ्राम की स्ट्रेंथ को इंक्रीज करने के लिए दिस विल बी डन, कि एक थोड़ा सा कुछ वेट को रखा जाएगा ओवर द डायफ्राम और ओवर द एब्डोमेन। एंड ये जो पेशेंट की हमारी जो पोजिशन होगी दैट विल बी हेड अप पोजिशन। Patient can be in the supine position, you can say head up, patient का head होगा, that will be up. और what the patient will do, we have to place a small weight कितना हो सकता है, 1.30 से लेकर के 2.20 kg तक, 1.30 kg से 2.20 kg तक, और 3 to 5 pounds. That much weight we have to keep at the epigastric region of the patient. Epigastric region हमारे यहीं पे आता है, this is the epigastric region, ठीक है, जस्ट बिलो द स्टर्नम, यू कैन से, ठीक है। अब आपने पढ़ा होगा मेरे ख्याल से एनाटॉमी में, क्वाड्रेंट्स आपने जब पढ़े होंगे, ठीक है। सो दिस इज एपिगैस्ट्रिक रीजन, जहां से आर्क हमारा शुरू होता है, देयर लाइज एपिगैस्ट्रिक रीजन। तो एपिगैस्ट्रिक रीजन में हम क्या करेंगे, वहां पे वेट को रख देंगे, वहीं पे डायफ्राम भी एग्जिस्ट करता है, दैट ऑल्सो आई वुड लाइक टू टेल यू, इट इज देयर इटसेल्फ,
So there we will be keeping this small weight. Okay, then we have to tell the patient to breathe deeply. Okay, patient को उसके बाद हम बोलेंगे कि हमने वेट कर दिया. Then we have to ask the patient to breathe deeply, and patient has to try to keep the upper chest quiet. जो हम पहले डायफ्रामेटिक में कर रहे थे वही करना है. अपर चेस्ट को मूव नहीं करना है, अब्डोमेन को ही बाहर लेकर के आना है और कोशिश करना है कि वो जो रेजिस्टेंस है, जो बैग रेजिस्ट कर रहा है ब्रीथ करने के लिए, उस रेजिस्टेंस के अगेंस्ट द पेशेंट हैज टू ब्रीथ. ओके, so then gradually we have to increase the time that the patient breathes against the resistance of the weight. जो वेट पेशेंट के ऊपर रखा गया है उसको फिर धीरे धीरे हमें क्या करना है, समय को इंक्रीज करना है. जैसे पहले हम अगर 3 मिनट के लिए रख लेते तो फिर हमने फिर 5 मिनट उसको इंक्रीज कर दिया. तो इसके साथ धीरे धीरे हमको टाइम को भी फिर इंक्रीज करना है. एंड then this way the weight can also be increased. अगर पेशेंट एक बार इतने वेट के साथ पेशेंट के मसल्स स्ट्रांग हो जाते हैं, डायफ्राम स्ट्रेंथन हो जाता है, तो फिर इस वेट को भी हम और ज्यादा बढ़ा सकते हैं. ठीक है, then this can be done for 15 minutes तक इस एक्सरसाइज को we can do, the patient can do it. Then नेक्स्ट, नाउ ये दिस वाज अबाउट द रेजिस्टेड डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग. एक बार मैं दोबारा बता दे रही हूँ रेजिस्टेड डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग में क्या था. फर्स्ट ऑफ ऑल द पेशेंट विल बी कीपिंग सम वेट ओवर द डायफ्राम. पेशेंट को थोड़ा सा कुछ वेट रखना है. वो वेट कितना हो सकता है, 1.30 से लेकर के 1.30 से लेकर के 2.20 kg तक, या फिर 3 to 5 pounds. That much weight will be kept over the epigastric region of the patient, या फिर कोस्टल मार्जिन्स के ऊपर जहां पे डायफ्राम हमारा रेस्ट कर रहा है वहां पे हम ये रख देंगे. उसके बाद what we have to do, we have to ask the patient to breathe deeply without any movement of the upper chest, but he has to move his abdomen. While he breathes in, the abdomen will be rising out. abdomen बाहर की तरफ को आएगा. ठीक है, उससे क्या होगा, एक प्रेशर जो एक्सर्ट कर रहा है ये वेट पेट के ऊपर, उस वेट को रेजिस्ट कर रहा है. जो वेट है वो ब्रीदिंग को नहीं उतना अच्छे से होने देगा. तो पर पेशेंट क्या कर रहा है, उस वेट को रेजिस्ट करके भी ब्रीद कर रहा है. इसका क्या मतलब है कि द पेशेंट इज ब्रीदिंग अगेंस्ट द रेजिस्टेंस ऑफ द वेट. ओके, सो दैट विल हेल्प इन बिल्डिंग अप द स्ट्रेंथ ऑफ द डायफ्राम. और एक बार ये स्ट्रेंथ अगर पेशेंट की डेवलप हो गई, देन द ड्यूरेशन ऑफ द एक्सरसाइज कैन बी इंक्रीज्ड एज वेल एज द वेट कैन बी इंक्रीज्ड जो पेशेंट को दिया. जैसे पहले हमने ये 1 to 2 kg या 2.20 kg तक दिया था, तो अभी इस वेट को हम बढ़ा करके 3 kg तक, या फिर मतलब डिपेंडिंग अपॉन कि पेशेंट कितना वो सह पा रहा है, कितना टॉलरेट कर पा रहा है, दैट मच वेट कैन ऑल्सो बी इंक्रीज्ड. ओके, नेक्स्ट इज, नाउ दिस वाज अबाउट द रेजिस्टेड डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग. डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग यहाँ से हो गया खत्म. डायफ्रामेटिक में आपने डायफ्रामेटिक नॉर्मल पढ़ा, देन आपने नेक्स्ट पढ़ा इसमें रेजिस्टेड डायफ्रामेटिक. द नेक्स्ट इज ग्लोसोफेरिंजियल ब्रीदिंग. ग्लोसोफेरिंजियल ब्रीदिंग, बेटा ग्लोसोफेरिंजियल ब्रीदिंग के लिए ना मैं आपको अभी बता तो रही हूँ, साथ साथ में मैं एक वीडियो शेयर करूंगी वेयर यू कैन सी दैट हाउ दिस ग्लोसोफेरिंजियल ब्रीदिंग इज डन बाय अ पेशेंट. पेशेंट कैसे ग्लोसोफेरिंजियल ब्रीदिंग करता है. ठीक है, मैं भी आपको ये वीडियो भी शेयर कर दूंगी. अपने वीडियो के साथ साथ एक और वीडियो मैं शेयर करूंगी. ठीक है, सो हियर व्हाट हैपेंस हियर with this glossopharyngeal breathing, we have to increase the inspiratory capacity of the patient. इस एक्सरसाइज की वजह से हम क्या करते हैं, बेनिफिट क्या है इस एक्सरसाइज का, पेशेंट की इंस्पायरेटरी कैपेसिटी को इंक्रीज करते हैं. इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी से क्लियर हो जाओ बेटा, क्योंकि बार बार वो बातें रिपीट करना थोड़ा मुश्किल है. सो एक बार में समझ लो, इंस्पायरेटरी मतलब इनहेलेशन, एक्सपायरेटरी इंस्पिरेशन, इंस्पायरेटरी इनहेलेशन, ये सब एक ही चीज है कि मतलब एयर को अंदर लेना है, इनहेल कर रहे हैं. ठीक है, एक्सपायरेटरी एक्सपिरेशन एक्सहेलेशन, इसका मतलब है एयर को बाहर छोड़ रहे हैं. ठीक है, सो ये जो हमारा ग्लोसोफेरिंजियल ब्रीदिंग है, इसमें व्हाट आर वी डूइंग, वी आर इंक्रीजिंग द इंस्पायरेटरी कैपेसिटी, इनहेलेशन कैपेसिटी को, कि ज्यादा से ज्यादा एयर अंदर ले सकें. उस कैपेसिटी को इंक्रीज करने के लिए इट इज डन, एंड इट इज मेनली डन फॉर द पेशेंट्स हु हैव सीवियर मसल वीकनेस. जो इंस्पायरेटरी मसल्स हैं
जिन पेशेंट्स में बहुत सीवियर इम्पेयरमेंट हो जाता है, बहुत सीवियर वीकनेस हो जाती है इंस्पायरेटरी मसल्स की, उनके लिए ये चीज करते हैं, ये एक्सरसाइज उनके लिए की जाती है। ठीक है, सो हियर इट इज टॉट टू द पेशेंट, डीप ब्रीदिंग के लिए पेशेंट को सिखाया जाता है, मतलब आई मीन जिन पेशेंट्स को डीप ब्रीदिंग का प्रॉब्लम होता है उनको ये एक्सरसाइज सिखाई जाती है, क्योंकि जो डीप ब्रीदिंग बहुत इकट्ठे एक बार में नहीं कर सकते। डीप ब्रीदिंग से क्या होता है, आप डीप अंदर ले रहे हो, डीप यू आर देन एक्सहेलिंग इट प्रॉपरली, तो उससे भी कैपेसिटी इंप्रूव होती है। लेकिन जो पेशेंट डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस नहीं कर पाते हैं उनको ये एक्सरसाइज कराई जाती है। सो हियर व्हाट आर वी डूइंग इट, it is also mainly done when the diaphragm is not getting properly innervated। जब diaphragm properly innervate नहीं होता है, properly act नहीं कर रहा होता है, तब भी हम ये चीज करवाते हैं। और किस केस में ऐसा हो सकता है कि डायफ्राम की एक्टिविटी इम्पेयर्ड हो, बिकॉज इन केस ऑफ एनी हाई सर्वाइकल कॉर्ड इंजरी और एनी न्यूरोमस्कुलर डिसऑर्डर्स, ऐसी कंडीशंस में ऐसा हो सकता है कि पेशेंट का जो डायफ्राम है उसका प्रॉपर इनर्वेशन ना हो रहा हो, उस केसेस में हमें पेशेंट को ये ग्लॉसोफेरिंजियल एक्सरसाइज करवानी पड़ती है। ठीक है, सो नेक्स्ट इज द प्रोसीजर। ओके, सो हियर व्हाट वी हैव टू डू इन द प्रोसीजर में पेशेंट से बोलते हैं कि पेशेंट हैज टू टेक सेवरल गल्प ऑफ एयर। गल्प मतलब घूट, गल्प मतलब घूट, जैसे कहते हैं एक घूट पानी पी लो, तो टेक अ गल्प ऑफ वाटर। गल्प मतलब घूट। तो पेशेंट को एयर के बहुत सारे गल्प लेने होते हैं, जैसे कि ये क्या कर रहे हैं, अंदर गल्प कर रहे हैं। ठीक है, सो हियर व्हाट द पेशेंट हैज टू डू, पेशेंट हैज टू टेक सेवरल गल्प ऑफ एयर। कई सारे गल्प्स को लेने के बाद क्या करना है, नोज को यूज नहीं करना है इस एक्सरसाइज में, इस टाइम पे अभी नोज को यूज नहीं करना है। व्हाट वी हैव टू डू, पेशेंट को बोलना है कि पेशेंट अपने मुंह से लगातार एक साथ 6 से 10 गल्प्स ऑफ एयर ले। ठीक है, जब पेशेंट 6 से 10 गल्प ऑफ एयर ले लेगा तो पेशेंट को अपना मुंह बंद कर लेना है बिल्कुल। ठीक है, 6 से 8 बार जब पेशेंट ने गल्प कर ली एयर, उसके बाद पेशेंट को अपना मुंह बंद करना है। जब पेशेंट अपना मुंह बंद करेगा तो क्या होगा, द एयर विल बी फोर्स्ड बैक इनटू द फेरिंग्स। जो एयर पेशेंट ने गल्प करी वो एयर फेरिंग्स में आ जाएगी, एंड देन द ग्लॉटिस गेट्स ओपन। जब एयर फेरिंग्स में आ जाएगी, व्हेन द एयर इज फोर्स्ड बैक बाय द टंग इनटू द फेरिंग्स, देन द ग्लॉटिस ओपन्स एंड द एयर इज फोर्स्ड इनटू द लंग्स। ठीक है, ये मैं दोबारा आई विल बी टेलिंग इन डिटेल। ओके, so this is about the procedure. I will be repeating it once again. Here in the procedure what the patient has to do, the patient will be taking several gulps of air. ठीक है, several gulps कैसे ले सकता है, एक इसमें प्रोसीजर है। एक नॉर्मली आई एम टेलिंग यू द प्रोसीजर कि आप पेशेंट से ये बोल सकते हो कि पेशेंट को बोलना है गप। ठीक है, पेशेंट को बोलना है गप। जैसे आपको अगर पेशेंट को ये एक्सरसाइज करानी है तो आप पेशेंट से कह सकते हो कि पेशेंट को गप करना है, गल्प लेनी है एयर की, तो उसको करने के लिए पेशेंट क्या कर सकता है, द पेशेंट कैन डू गप्स। गप बोलने से क्या होता है कि पेशेंट की जो टंग है वो प्रॉपर प्लेस पे रहती है, जो एयर जितना हमें गल्प करना है वो प्रॉपरली अंदर चली जाती है। मैं बता रही हूँ, ये दिखा रही हूँ एक्चुअली में करके कि कैसे करना होता है। पेशेंट को आप बोलेंगे ये एयर को गल्प पेशेंट कैसे कर पाएगा, आपको पेशेंट को बोलना है कि आपको गप गप करके बोलना है, जैसे कि गप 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 गप। इससे क्या हुआ, लगातार ये 6 से 10 बार हमने किया तो टंग का जो मूवमेंट हमें चाहिए था फेवरेबल, वो फेवरेबल टंग का भी मूवमेंट हुआ, और गप बोलते टाइम आपका जो लिप है वो भी क्लोज होता जा रहा है। तो क्या हो रहा है, एयर अंदर चली जा रही है, एयर अंदर जाकर रुकती जा रही है, बाहर नहीं आ रही है, रुकती जा रही है, रुकती जा रही है, रुकती जा रही है। जब आपने 6 से 10 बार ये चीज कर ली है, गप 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 गप, एयर क्या हुआ, फेरिंग्स में गया, ग्लॉटिस आपका एयर को टंग ने ही फिर अंदर पुश किया। 6 से 10 बार करने के बाद आपको अपना मुंह जब आपने बंद कर लिया, मुंह बंद करने के बाद क्या होगा, दिस एयर इज फोर्स्ड बैक इनटू द फेरिंग्स। ये एयर फिर फेरिंग्स में आ जाएगी। फेरिंग्स में जाने के बाद क्या होगा, द ग्लॉटिस गेट्स ओपन देयर। ठीक है, वहां पे फिर ग्लॉटिस हमारा जो है वो ओपन हो जाएगा और ये एयर जो है वो पहुंच जाएगी, इट विल बी फोर्स्ड इनटू द लंग्स। वो एक शंटिंग होगी एयर की इनटू द लंग्स। अचानक से वो एयर जो है हमारी वो दैट विल बी, अचानक से नहीं, आई विल बी सेइंग कि द एयर इज फोर्स्ड बैक इनटू द लंग्स देन। ओके,
सो दिस इज हाउ दिस वर्क्स। इससे क्या हुआ कि इंस्पायरेटरी कैपेसिटी गेट्स इंक्रीज्ड। एक्सहेलेशन पे हमने कोई ध्यान नहीं दिया, इंस्पिरेशन पे ही हम ध्यान दे रहे हैं। एक्सहेलेशन तो ऑटोमेटिकली होगा। 6 से 10 बार आपने जब गल्प, ये जो एयर को गल्प किया, गप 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 गप, जैसे आपने अंदर दिया, एक्सहेलेशन तो ऑलरेडी हो ही रहा है नोज के थ्रू। ठीक है, जैसे आपने मुंह बंद किया, एयर अंदर चली गई, नोज से तुरंत एक्सहेलेशन हो जाएगा। ठीक है, दैट विल नॉर्मली हैपन। ओके, सो ऐसा करने से क्या होगा, इस पर्टिकुलर एक्सरसाइज से द डेप्थ ऑफ द इंस्पिरेशन दैट इंक्रीजेस। जो इंस्पिरेशन की जो डेप्थ है वो बढ़ जाएगी, ज्यादा डीपली पेशेंट इंस्पायर कर पाएगा। एंड द वाइटल कैपेसिटी ऑफ द इंस्पिरेशन ऑल्सो गेट्स इंक्रीज्ड। ठीक है, जो वाइटल कैपेसिटी है इंस्पिरेशन की, वो कैपेसिटी इंक्रीज हो जाएगी। इंस्पिरेशन की डेप्थ का क्या मतलब है, जैसे ये डेप्थ था कि मैंने शुरू करके मैं बहुत ज्यादा अंदर एयर को ले गई, दैट इज इंक्रीजिंग द डेप्थ। वाइटल कैपेसिटी मतलब कि बहुत ज्यादा एयर को आप अंदर ले जा पाओगे। ठीक है, सो दैट इज दैट। आई होप द प्रोसीजर वॉज क्लियर टू यू। दिस वॉज अबाउट द ग्लॉसोफेरेंजियल ब्रीदिंग। ये जो चीज मैंने बताई है सेम मैं आपको एक वीडियो भी भेज दूंगी ताकि आपको समझ में आए कि व्हाट इज दिस ग्लॉसोफेरेंजियल ब्रीदिंग। ओके, नाउ ये प्रोसीजर को करने के लिए so this procedure is over. Glossopharyngeal is over. Now the next type of breathing is pursed lip breathing. Pursed lip breathing में हम क्या करते हैं? In this pursed lip breathing, पहले तो आप ये समझ लो pursed lip क्या होता है। Pursed lip क्या होता है? Keeping your lips in a manner in which you blow a candle. Okay? ऐसे मैनर में अपने लिप्स को रखना जिसमें आप कैंडल को ब्लो करते हो। So yeah, the pursed lip breathing is, first of all, the pursed lip is, as I told you, pursed lip क्या होता है? pursed lip में आप अपने lips को रखते हो उस तरीके में जिस तरीके you have to keep your lips in a manner in which you blow a candle. lips को ऐसे रखना है जैसे आप कैंडल को ब्लो करते हो एक्सपायर करने के टाइम पे। ठीक है, जैसे मैंने इनहेल किया, I have inhaled. Then while I have to exhale, I have to keep my lips pursed. मतलब got it? Or it can be ये, चाहे ये अपने pursed lip, ये दोनों pursed lip है। ठीक है, so this is pursed lip breathing. What happens here is, I'll be telling you. In the pursed lip breathing, it is the first of all strategy which involves the lightly pursing of lips together during the controlled exhalation. You have to purse your lips together while you are exhaling. Okay, that time it has to be controlled. So in this what happens, it is basically taught to the patients who are suffering from COPD, जिनको ये chronic obstructive pulmonary disease है, उन patients को ये basically exercise कराई जाती है। और so the patients who are suffering from chronic obstructive pulmonary disease, they are taught about this pursed lip exercise, क्योंकि जो COPD के patients होते हैं, यानी जो chronic obstructive pulmonary disease, ये एक हमारा respiratory disorder है। so जिन patients को ये disease होता है उन patients में dyspnea देखा जाता है, बहुत ज्यादा dyspnea is difficulty in breathing. So to overcome that difficulty in breathing, the patients are taught about this particular exercise or this particular type of breathing. Okay, this particular exercise, pursed lip breathing, it improves the ventilation and it releases the trapped air in the lungs. जिनको सांस लेने में प्रॉब्लम होती है उनके लिए ये क्या करता है, ये एक्सरसाइज वैसे करता क्या है, इट इम्प्रूव्स द वेंटिलेशन। इम्प्रूव्स द वेंटिलेशन मतलब जो एयर का एक्सचेंज हो रहा है इन एंड आउट, दैट इज वेंटिलेशन। तो ये उस वेंटिलेशन को इम्प्रूव करता है। कैसे इम्प्रूव करता है? लंग्स में जो भी ट्रैप्ड एयर है हमारे, अगर मान लो ब्रोंकियोल्स में, ब्रोंकाई में अगर हमारी कुछ एयर पुरानी ट्रैप हो रखी है तो ये उस ट्रैप्ड एयर को बाहर निकालने में हेल्प करता है। ठीक है, सो आपका जो एयरवे है वो प्रोलॉन्ग्ड ओपन रहेगा, क्योंकि आप पर्स्ड लिप से एक्सहेल कर रहे हो तो एक्सहेलेशन काफी धीरे, काफी स्लो और काफी डेप्थ में एक्सहेलेशन रहेगा। सो दिस विल हेल्प इन ओपनिंग अप द एयरवे।
एयरवे को वो प्रॉपरली ओपन अप करेगा, जो भी एयर ट्रैप्ड है लंग्स में वो आराम से स्लोली इट कैन कम आउट। दैट्स हाउ इट इज हेल्पिंग। ओके, सो जो भी पुरानी एयर, अगर ओल्ड एयर, इफ इस ओल्ड एयर का क्या मतलब है, 2 दिन पुरानी नहीं, ओल्ड एयर का मतलब है जैसे आपने पिछली बार जो ये पिछले से पिछला जो ब्रेथ लिया होगा उसमें अगर थोड़ी बहुत एयर ट्रैप्ड रह गई होगी, सो दैट एयर विल बी एक्सहेल्ड आउट, whereas the fresh air will be inhaled. Getting it? So that is about the pursed lip breathing. एक बारी मैं ये दोबारा से बता दूंगी प्रोसीजर खत्म होने के बाद, अभी बता देती हूँ। अच्छा, pursed lip breathing में हम क्या करते हैं, we have to purse our lips together. Pursing of the lips means this or this. इस तरीके से लिप्स को हमें पर्स करना है। कब? जब हम एक्सहेल कर रहे होंगे, जब एक्सपायर कर रहे होंगे। ठीक है, तो एक्सहेलेशन के टाइम पे, एक्सपिरेशन के टाइम पे वी हैव टू डू इट लाइक दैट, एंड दिस मेनली इज डन फॉर द पेशेंट हु इज सफरिंग फ्रॉम डिस्निया। जिस पेशेंट को डिस्निया है, डिफिकल्टी है ब्रीदिंग में, फॉर दोज पेशेंट्स इट इज डन। दिस एक्सरसाइज इम्प्रूव्स द वेंटिलेशन एंड ऑल्सो इट रिलीजेस द ट्रैप्ड एयर इन द लंग्स। जो भी ट्रैप्ड एयर है उसको प्रॉपरली ये रिलीज आउट कर देता है। पुरानी जो हमारी एयर है अगर वो ट्रैप्ड है तो उसको ये बाहर निकाल देगा, वेयर एज द फ्रेश एयर इट विल बी गेटिंग इन द लंग्स। दैट्स हाउ इट इज हेल्पिंग। ओके, देन प्रोसीजर। पर्स्ड लिप ब्रीदिंग में क्या हमारा किस तरीके का प्रोसीजर है? फर्स्ट ऑफ ऑल द पेशेंट विल बी केप्ट इन अ कंफर्टेबल पोजीशन, इन अ रिलैक्स्ड पोजीशन, एंड द abdominal muscles should not be contracted while the person is doing this exercise. जैसे मैंने आपको आगे बताया था कि एब्डोमिनल मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन हम कैसे चेक करते हैं। जब पेशेंट अगर एक्सहेल कर रहा है जब पेशेंट अगर एक्सहेल कर रहा है उस टाइम पे उसको यहाँ पे हाथ रख के देखना होता है। पहले मैंने ये बताया था कि जब अगर पेशेंट को एक्सहेलेशन कंट्रोल रखना है तो वो यहाँ पे हाथ रख के देखता है कि मसल्स हमारे कॉन्ट्रैक्ट कर चुके हैं या नहीं कर चुके हैं। बट इन दिस पर्टिकुलर ब्रीदिंग द एब्डोमिनल मसल कॉन्ट्रैक्शन मस्ट बी अवॉइडेड। द एब्डोमिनल मसल्स शुड नॉट बी कॉन्ट्रैक्टेड, ओके, इन दिस पर्टिकुलर प्रोसीजर। सो इसको हम चेक करने के लिए वही चीज कर सकते हैं, थेरेपिस्ट अपना हाथ रख सकता है पेट के ऊपर, पेशेंट खुद भी रख सकता है अगर उसको देखना आ गया है तो। Then we have to ask the patient, after keeping the hand, we have to ask the patient to breathe in slowly and deeply through the nose. Patient को nose से breathe in करना है slowly and deeply, and then patient has to breathe out gently. Patient को gently breathe out करना है through the pursed lips. Pursed lip के साथ patient को gently breathe out करना है in a manner like the patient blows a candle. Pursed lip का मतलब ही वही होता है कि when the patient is breathing out in a manner like the patient is blowing a candle. मतलब जैसे कैंडल को बुझाते हैं तो कैंडल को कैसे बुझाते हैं, या फिर like that. So that is pursed lip. Okay. Then because here थोड़ा सा रेजिस्टेंस हमने क्रिएट कर दिया है। रेजिस्टेंस कैसे? जैसे मैंने आपको पीछे बताया था कि रेजिस्टेंस हम कर रहे थे एब्डोमेन पे वेट को रख करके, तो भी रेजिस्टेंस हो रहा था। इसमें रेजिस्टेंस कैसे हो रहा है? नॉर्मली हम कैसे ब्रीद इन ब्रीद आउट करते हैं? नॉर्मली जैसे मैं कर रही हूं अभी इस वक्त, कोई रेजिस्टेंस नहीं है, कुछ भी नहीं है। बट वाइल आई एम पर्सिंग माई लिप्स, तो ये नॉर्मल नहीं हुआ ना, थोड़ा सा रेजिस्टेंस आया, थोड़ा सा मुझे ज्यादा मेहनत करनी पड़ रही है, थोड़ा सा एक्टिवली इन्वॉल्व होना पड़ रहा है वाइल आई एम एक्सहेलिंग। तो ये जो स्लाइट रेजिस्टेंस है इसकी वजह से क्या होगा कि द एयरवे विल बी हेल्प्ड आउट, अ पॉजिटिव प्रेशर विल बी जनरेटेड इन द एयरवे, एक पॉजिटिव प्रेशर जनरेट हो जाएगा। ये पॉजिटिव प्रेशर क्या करता है? इट विल ओपन द स्मॉल ब्रोंकियोल्स, ये ब्रोंकियोल्स को ओपन कर देगा और जो भी उसके अंदर एयर है वो बाहर निकल जाएगी और ब्रोंकियोल्स कोलैप्स नहीं होंगे। ये जो रेजिस्टेंस क्रिएट हो रहा है, आराम से जल्दी से एयर बाहर नहीं आ रही है, हम धीरे धीरे निकाल रहे हैं, तो मतलब एक रेजिस्टेंस है वहां पे। ठीक है, सो बिकॉज ऑफ दिस रेजिस्टेंस द ब्रोंकियोल्स विल बी गेटिंग ओपन अप एंड दोज विल नॉट बी गेटिंग कोलैप्स्ड। ओके, देन दिस एक्सरसाइज कैन बी डन और दिस टाइप ऑफ ब्रीदिंग कैन बी डन 3 to 5 minutes। एंड अगर किसी को इमरजेंसी कुछ एक्सरबेशन हुआ है, डिस्निया हुआ है या एस्थमा है, या फिर किसी को सीओपीडी में अचानक से कोई इमरजेंसी हो गई है, जैसे एस्थमा अटैक्स कैसे आते हैं ऑल ऑफ अ सडन, सो इन दोज सॉर्ट ऑफ इमरजेंसीज देन टू दिस एक्सरसाइज कैन बी परफॉर्म्ड। नॉर्मल तरीके में 3 से 5 मिनट तक कर सकते हैं, बाकी
किसी इमरजेंसी कंडीशन में इसको तब तक कर सकते हैं जब तक द कंडीशन इज नॉट गेटिंग सबसाइडेड, जब तक डिस्निया रिलीफ ना हो तब तक के लिए इट कैन बी डन. ओके, सो दिस वाज अबाउट द पर्स्ड लिप ब्रीदिंग. So yeah, in the procedure here, in the pursed lip breathing, what are we doing? We are keeping the patient in a comfortable position, and the patient has to be relaxed. Then abdominal muscle contraction has to be avoided, for which the therapist or the patient, if he can check it for himself, has to keep the hand over the abdomen to see that while the patient is expiring or exhaling, the muscles are not getting contracted. Okay. It actually doesn't require to be contracted whether the patient is inspiring or whether the patient is exhaling. Okay, inspiration exhalation दोनों के ही टाइम पे पेशेंट को अपना जो muscles है, abdominal muscles है, that is not required to be contracted actually. Okay, so for that, by keeping a hand, it can be checked. Then the patient has to breathe in slowly and has to gently breathe out. Breathe in slowly with the nose and breathe out gently with the pursed lip, and while exhaling, again the muscles should not be contracting. Okay, then this exercise can be done for 3 to 5 minutes in the rescue exercises. Rescue exercises means while there is some emergency going on. Okay. Sorry. So रेस्क्यू एक्सरसाइज के तौर पे इसको 3 से 5 मिनट तक कर सकते हैं. रेस्क्यू एक्सरसाइज का क्या मतलब है? जब कोई इमरजेंसी हो जाए, जैसे कि एस्थमा हो जाए, या फिर अगर कोई एस्थमेटिक अटैक है, या फिर कोई सीओपीडी एक्सरबेशन है, तो अगर अचानक से पेशेंट को डिस्निया अगर पेशेंट फील कर रहा है, सो इन दैट केस इट कैन बी डन फॉर अप टू 3 to 5 minutes or as needed. Okay, as needed. The physician is always there. The physician can also tell that to you about the timing, that for how long the patient is supposed to do this particular exercise. Okay, but in the emergency conditions it should be done for 3 to 5 minutes. Okay, so in the normal conditions also it can be done for up to 2 to 3 times. It can 2 to 3 minutes actually it can be done. Okay, the next is segmental breathing. Segmental breathing का क्या मतलब है? segment का क्या मतलब होता है? segment मतलब कोई एक particular part. ठीक है, सेगमेंट की जब हम बात करते हैं तो इसका मतलब है कोई एक पूरी चीज है जिसके हम एक सेगमेंट के बारे में बात कर रहे हैं, जिसके हम एक स्पेसिफिक पार्ट, एक पर्टिकुलर पार्ट के बारे में बात कर रहे हैं. ठीक है, सो व्हाट हैपेंस इज इन सेगमेंटल ब्रीदिंग, हियर द ब्रीदिंग और द एक्सरसाइज इज परफॉर्म्ड ऑन अ सेगमेंट ऑफ द लंग. ओके, अभी तक हम क्या कर रहे थे? पूरे लंग को इन्वॉल्व कर रहे थे एक्सरसाइज में, पर्स्ड लिपो क्या हर चीज के लिए. ठीक है, बट हियर द एक्सरसाइज इज डन ओनली फॉर अ सेगमेंट. किसी एक पर्टिकुलर सेगमेंट या किसी एक पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ द चेस्ट वॉल के लिए हम ये एक्सरसाइज कर रहे हैं, जिसमें हमें वेंटिलेशन को इंक्रीज करना है. ठीक है, सेगमेंट के लिए हम क्यों कर रहे हैं? बिकॉज समटाइम्स इन सर्टन कंडीशंस जैसे कि अगर किसी पर्सन को चेस्ट वॉल फेब्रोसिस हो जाए, या किसी पेशेंट की सर्जरी हुई है और सर्जरी की वजह से पेशेंट को पेन हो रहा है, या फिर पेशेंट को अगर एटेलेक्टेसिस है, या फिर चेस्ट वॉल पे पेशेंट के कहीं एक जगह पे ट्रॉमा हो गया है, और द पेशेंट हैज निमोनिया, या फिर पेशेंट को अगर ब्रेस्ट रिमूवल हुआ है और ब्रेस्ट रिमूवल के बाद अगर पेशेंट को कुछ प्रॉब्लम हो, सो उस पर्टिकुलर सेक्शन में क्या हो सकता है? हाइपोवेंटिलेशन कैन हैपन. जो वेंटिलेशन है वो कम हो जाएगी उस पर्टिकुलर सेगमेंट में, उस पर्टिकुलर एरिया में. तो उस हाइपोवेंटिलेटेड एरिया में, उस पर्टिकुलर सेगमेंट में जब हमें वेंटिलेशन को इंक्रीज करना है, देन दिस सेगमेंटल ब्रीदिंग इज डन. ओके, सो एडवांटेजेस क्या है सेगमेंटल ब्रीदिंग के? फर्स्ट ऑफ ऑल, इट प्रिवेंट्स द एक्यूमुलेशन ऑफ द प्लूरल फ्लूइड एंड सिक्रीशंस. जो हमारे प्लूरल फ्लूइड्स यानी कि जो रेस्पिरेटरी फ्लूइड्स हैं उनको ये एक्यूमुलेट नहीं होने देता है, सिक्रीशंस को एक्यूमुलेट नहीं होने देगा. देन इट विल डिक्रीज द पैनिक एपिसोड्स. पैनिक एपिसोड्स क्यों लिखा है? क्योंकि पैनिक एपिसोड्स में क्या होता है, इफ अ पर्सन गेट्स पैनिक, तो पेशेंट को समटाइम्स द पेशेंट कैन फील डिस्निया, कि सांस लेने में अगर बहुत हम कभी पैनिक हो जाते हैं, ऐसा लगता है सांस फूल रही है, सांस नहीं ले पा रहे. तो इन पैनिक अटैक तो एक्चुअली नॉर्मली पैनिक अटैक्स नहीं आते हैं, बट if a person has the panic attack, the patient will be also feeling like he is out of breath. सांस नहीं ले पा रहा, सांस लेने में प्रॉब्लम है, एपनिया हो सकता है, डिस्निया हो सकता है. सो इन दोज कंडीशंस इट इज हेल्पफुल
देन उसको ये डिक्रीज करने में हेल्प करता है, पैनिक एपिसोड को डिक्रीज करने में हेल्प करता है। इट ऑल्सो इंक्रीजेज द चेस्ट मोबिलिटी, चेस्ट मोबिलिटी, लंग्स मोबिलिटी नहीं बोल रही हूँ, चेस्ट मोबिलिटी, तो चेस्ट की भी मोबिलिटी के लिए इट इज हेल्पफुल। टेक्निक्स क्या क्या यूज करते हैं हम सेगमेंटल ब्रीदिंग के लिए? द वेरी फर्स्ट टेक्निक इज लेटरल कोस्टल एक्सपेंशन। फर्स्ट टेक्निक इज लेटरल कोस्टल एक्सपेंशन, सेकेंड इज पोस्टीरियर बेसल एक्सपेंशन, थर्ड इज राइट मिडिल लोब और लिंगुअल एक्सपेंशन, लास्ट इज एपिकल एक्सपेंशन। ठीक है, वन बाय वन आई विल बी टेलिंग यू। सेगमेंटल में मैंने आगे भी आपको बताया था कि इसी तरीके के डिविजन्स हैं। ठीक है, सो so in lateral coastal expansion what it says, so in lateral coastal expansion what it says that sometimes I'm so sorry, my throat is choking, I feel. First of all, the lateral coastal expansion, it can be done unilaterally or it can be done bilaterally. Unilaterally और bilaterally का क्या मतलब है? सिर्फ एक एरिया में भी कर सकते हैं, इधर राइट और लेफ्ट, या फिर दोनों में भी कर सकते हैं। ठीक है, सो इट कैन बी डन ईदर यूनिलेटरली और इट कैन बी डन बायलेटरली। पेशेंट की इसमें जो पोजीशन होगी वो क्या होगी? पेशेंट कैन बी इन अ सिटिंग पोजीशन, पेशेंट को आपने सिटिंग पोजीशन में रख दिया है, या फिर पेशेंट कैन ऑल्सो बी इन अ लाइन पोजीशन। ठीक है, उसके बाद क्या करना है? यू हैव टू प्लेस योर हैंड्स, यू हैव टू प्लेस योर हैंड्स एट द लेटरल एस्पेक्ट ऑफ द लोअर रिब्स। थोड़ा सा मैं इसको नीचे करती हूँ अपने फोन को, आप मुझे भी देख पाओगे कि मैं क्या बताना चाह रही हूँ। जस्ट अ सेकेंड, आई थिंक दिस मच इज इनफ। या I hope you can now see me. Yeah. So here what are we doing? Like consider this, the chest of the patient. So what are we doing? In the lateral coastal expansion, you have to make the patient to sit. पेशेंट को बिठा देना है, या पेशेंट लेट भी सकता है। पेशेंट को बिठाने के बाद आपको क्या करना है? यू हैव टू प्लेस योर बोथ द हैंड्स एट द लेटरल एस्पेक्ट ऑफ द लोअर रिब। लोअर रिब मतलब जो नीचे के हमारे जो रिब्स हैं, वहां पे आपको क्या करना है? यहाँ पे यू हैव टू प्लेस योर बोथ द हैंड्स। ठीक है, आपने यहाँ पे पेशेंट के दोनों हाथों को रख लिया। देन आस्क द पेशेंट टू ब्रीद आउट। हाथ रखने के बाद आपको पेशेंट को बोलना है कि वो ब्रीद आउट करे। ठीक है, ठीक है, वाइल द पेशेंट इज ब्रीदिंग आउट, जिस टाइम पे पेशेंट ब्रीद आउट कर रहा होगा, क्योंकि आपने यहाँ पे हाथ रख रखा है, आप खुद भी ये चीज करके देखना। आपने सांस ली, हाथ रखा, देन यू हैव टू ब्रीद आउट। तो ब्रीद आउट करते वक्त आप ये देख सकते हो कि जो पेशेंट का रिब केज होगा, जो रिब केज है, रिब केज विल मूव डाउनवर्ड्स एंड इनवर्ड्स। रिब केज इनवर्ड्स मतलब अंदर को जाएगा और नीचे को जाएगा। जब हम सांस लेते हैं तो क्या होता है? रिब केज बाहर को आया, आउट, अपवर्ड्स एंड आउटवर्ड्स। ठीक है, क्या हुआ? अभी ऐसे कि नीचे था तो ये ऊपर भी आ रहा है और बाहर को भी जा रहा है। तो जब पेशेंट, तो इसीलिए क्या करना है? आपने अपना हाथ रखा साइड में, पेशेंट को आपको बोलना है एक्सहेल करने के लिए, ब्रीद आउट करने के लिए। तो पेशेंट ने पहले तो एक सांस ली, फिर पेशेंट ने ब्रीद आउट किया। ब्रीद आउट करने से क्या हुआ? जो पेशेंट के रिब्स थे, द रिब्स विल बी मूविंग इनवर्ड्स एंड डाउनवर्ड्स। ओके, जब पेशेंट ब्रीद आउट कर रहा होगा तो ये जो दो हाथ आपने यहाँ पे रखे हैं, इन हाथों से आपको क्या करना है? यू हैव टू एक्सर्ट अ प्रेशर। ये दोनों हाथों से आपको प्रेशर एक्सर्ट करना है। ठीक है, ये प्रेशर को एक्सर्ट करोगे रिब्स में डाउनवर्ड्स की तरफ को, नीचे की तरफ को आपको एक प्रेशर एक्सर्ट करना है। ठीक है, ऐसे आपने प्रेशर एक्सर्ट किया, थोड़ा नीचे की तरफ को आपको ये ऐसे करके प्रेशर एक्सर्ट करना है। ठीक है, एक बार मैं वापस से रिपीट कर रही हूँ। आपने क्या किया? पेशेंट को बिठाया, दोनों हाथों को पेशेंट के साइड में रखा। पेशेंट से बोलोगे आप कि सांस बाहर छोड़िए धीरे धीरे। जब पेशेंट बाहर सांस छोड़ेगा तो क्या होगा? आप उस टाइम पे ये फील कर सकते हो कि पेशेंट के जो रिब्स हैं वो डाउनवर्ड और इनवर्ड जाने चाहिए। ठीक है, वो डाउनवर्ड और इनवर्ड ही जा रहे होंगे। ऑल्सो ये फील करते करते यू ऑल्सो हैव टू एक्सर्ट प्रेशर ऑन द पेशेंट्स रिब। पेशेंट के रिब्स में प्रेशर एक्सर्ट करना है। कैसा प्रेशर एक्सर्ट करना है? प्रेशर तो हम ऊपर को भी एक्सर्ट कर सकते हैं, यूं ऊपर को भी कर सकते हैं, पर हमें ये चीज नहीं करनी है, हमें प्रेशर नीचे को करना है। ठीक है, सो यू हैव टू कीप दिस हैंड एंड यू हैव टू एक्सर्ट द प्रेशर डाउनवर्ड्स। ओके, सो डाउनवर्ड्स आप ये प्रेशर पेशेंट के ऊपर एक्सर्ट करोगे। देन
उसके बाद ये प्रेशर एक्सर्ट करने के बाद आपको क्या करना है, पेशेंट ने पूरा एक्सहेल कर लिया, देन पेशेंट वापस से इनहेल करेगा, राइट। तो पेशेंट जब इनहेल करेगा उससे उससे जस्ट पहले आपको क्या करना है, यू हैव टू अगेन, ये दोनों हाथ जो आपने यहाँ पे रख रखे हैं वो हटाए नहीं है, पेशेंट ने एक्सहेल कर लिया पूरा। उसके बाद पेशेंट इंस्पायर करे उससे पहले आपको क्या करना है कि आपको एक स्ट्रेच ये दोनों हाथों से आपको एक स्ट्रेच करना है। स्ट्रेच कैसे करना है, दिस स्ट्रेच विल बी मेड इन द चेस्ट, चेस्ट में आपको स्ट्रेच करना है। चेस्ट कैसे स्ट्रेच करना है, इट विल बी अ क्विक डाउनवर्ड इनवर्ड स्ट्रेच टू द चेस्ट। चेस्ट में आप आगे की चेस्ट में आपको क्या करना है, हाथ को आपने रखा पेशेंट के चेस्ट में आपने अपना हाथ को रखा और आपको एक स्ट्रेच करना है। स्ट्रेच कैसे करना है, इट विल बी डाउनवर्ड एंड इनवर्ड स्ट्रेच करना है। सी देयर इज अ डिफरेंस इन प्रेशर एंड एक्सर्ट। प्रेशर मतलब ये अंदर को हम जो कर रहे हैं ये प्रेशर होता है, स्ट्रेच मतलब ऊपर या नीचे को जो खींचते हैं, दैट इज स्ट्रेच, ठीक है। प्रेशर मतलब ये हो गया प्रेशर, ये हो गया स्ट्रेच। मैं वापस से बता रही हूँ, अगर मैंने इस हाथ को दबाया तो ये मतलब ये हो गया प्रेशर, लेकिन अगर मैंने इसको ऐसे पकड़ा और ऐसे नीचे को खींचा या ऊपर को ऐसे खींचा तो ये हो गया स्ट्रेच, ठीक है। सो आपको हाथ रख के पेशेंट के चेस्ट में एक स्ट्रेच करना है। स्ट्रेच कैसा होना चाहिए, द स्ट्रेच विल बी डाउनवर्ड एंड इनवर्ड। अगेन वही, जैसे मूवमेंट पे आप प्रेशर एक्सर्ट कर रहे थे वैसे ही मूवमेंट में आपको स्ट्रेच भी करना है, डाउनवर्ड एंड इनवर्ड ऐसे, ठीक है, नीचे को ऐसे खींचना है। इस स्ट्रेच से क्या होगा, बिकॉज ऑफ दिस पर्टिकुलर स्ट्रेच जो आपके इंटरकोस्टल्स हैं, जो एक्सटर्नल इंटरकोस्टल्स हैं, वो क्या करेंगे, वो लंग्स को हेल्प करेंगे। वो मसल जो इंटरकोस्टल मसल्स हैं हमारी, वो इंटरकोस्टल मसल्स हेल्प करती हैं कि जो लंग्स है हमारे उनको इट विल बी हेल्पिंग कि जब पेशेंट इनहेल करेगा तो वो लंग्स पूरा रिप जो है पूरा वो बाहर को आ सके, लंग्स प्रॉपर से अपलिफ्टेड हो सके। आई विल बी रिपीटिंग माई सेल्फ, ये जो आपने अभी स्ट्रेच कंडक्ट किया है ये मसल्स के ऊपर और ये जो चेस्ट के ऊपर किया है, इसकी वजह से क्या होगा, दीज मसल्स विल मूव द रिब्स अपवर्ड एंड आउटवर्ड। इस स्ट्रेच की वजह से क्या होगा, इंस्पायरेशन जब पेशेंट दोबारा करेगा, ठीक है, ये आपने जो प्रेशर एक्सर्ट किया वो इंस्पायरेशन से पहले ही एक्सर्ट कर दिया ना, ताकि जैसे ही पेशेंट इंस्पायर करेगा तो इंस्पायरेशन के टाइम पे जो रिब्स हैं वो बाहर को और ज्यादा ऊपर को जा सकते हैं, पेशेंट ज्यादा से ज्यादा एयर अंदर ले जा पाएगा, ठीक है। आई होप इट वॉज क्लियर टू यू। आई विल बी रिपीटिंग इट वंस अगेन। सी व्हाट हैपेंस इन दिस लेटरल कोस्टल एक्सपेंशन। अब सिर्फ मेरी बात को सुनना, मेरे इशारे देखने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। आई विल बी फिक्सिंग इट अगेन जिस जगह पे ऑलरेडी मेरा कैमरा था। ओके, जस्ट अ सेकेंड। या so what happens in lateral coastal expansion? First of all, in this particularly we are it can be unilateral और bilateral। एक लंग में भी कर सकते हैं, दोनों लंग्स में भी कर सकते हैं। अगर किसी एक जगह पे करना है तो that can also be done। दोनों लंग्स के लिए करना है that can also be done। okay, so we have to make the patient sit or make the patient lie। पेशेंट का तो लिटा दो या तो पेशेंट को बिठा दो। okay, so what you have to do, you have to place both the hands at the lateral aspect of the patient's लोअर रिब्स। जहां पे पेशेंट के लोअर रिब्स है वहां पे आपको अपने दोनों हाथों को रखना है। उसको रखने के बाद आपको पेशेंट को बोलना है कि पेशेंट एक्सहेल करे, एयर को ब्रीथ आउट करे। जब पेशेंट ब्रीथ आउट कर रहा होगा तो आप ये फील कर पाओगे दोनों हाथ जो आपने रखे हैं उसमें कि द रिब्स आर मूविंग इनवर्ड्स एंड डाउनवर्ड्स। ओके, खुद से अपने ऊपर करके ये चीज चेक करना, ठीक है। इनवर्ड्स एंड डाउनवर्ड्स रिब्स विल बी मूविंग एंड उसी टाइम पे आपको क्या करना है, आपने एक बार ये फील तो कर लिया, साथ साथ में आपको प्रेशर एक्सर्ट करना है रिब के ऊपर। प्रेशर भी आपको उसी पर्टिकुलर जगह पे एक प्रेशर भी एक्सर्ट करना है। किस टाइप का प्रेशर रहेगा ये, इट विल बी अ डाउनवर्ड प्रेशर। नीचे की तरफ को ही प्रेशर को एक्सर्ट करना है, ठीक है, नीचे की तरफ को इस प्रेशर को आपको एक्सर्ट करना है। देन पेशेंट पूरा एक्सहेल जब कर लेगा तो वो ब्रीथ इन करे उससे पहले आपको क्या करना है कि आपको इन्हीं दोनों हाथों से जो आपने रख रखे हैं वहां पे चेस्ट में एक स्ट्रेच करना है। दैट स्ट्रेच विल बी इन द इनवर्ड्स एंड डाउनवर्ड स्ट्रेच। इट विल बी एन इनवर्ड एंड अ डाउनवर्ड स्ट्रेच। ये स्ट्रेच करने की वजह से क्या होगा, इंस्पिरेशन जब पेशेंट करेगा, ये आपने स्ट्रेच किया है पेशेंट की इंस्पायर करने से जस्ट पहले करके आपने
कर लिया आपने, उस प्रेशर की वजह से, उस प्रेशर नहीं सॉरी उस स्ट्रेच की वजह से क्या होगा कि पेशेंट जब इंस्पायर करेगा तो वो उसके जो रिब्स हैं वो ज्यादा ऊपर और ज्यादा बाहर की तरफ को जाएंगे, मतलब लंग्स में अच्छी खासी एयर विल बी गेटिंग फिल्ड अप। ओके, इसके लिए इट इज डन। सो या this was about the lateral coastal expansion. Next is posterior basal expansion. Posterior basal expansion हमारा जो है, इसमें हम क्या करते हैं, इसमें मेनली दिस इज डन फॉर द पोस्ट ऑप पेशेंट्स, जो पोस्ट ऑपरेटिव पेशेंट्स होते हैं, मतलब सर्जरी के बाद ये मेनली किया जाता है उन पेशेंट्स के लिए जो बेड पे बहुत ज्यादा टाइम के लिए हैं, बेड रिडन है बहुत टाइम के लिए सर्जरीज के बाद, ठीक है। क्योंकि जो पेशेंट बेड पे होते हैं बहुत टाइम तक आफ्टर द सर्जरीज, उनका जो लंग्स है उसमें ये हो सकता है कि जो पोस्टीरियर सेगमेंट्स हैं लंग्स में, लंग्स हमारे 2 लोब से बना हुआ होता है ना, लंग्स इज मेड अप ऑफ 2 लोब्स, 2 लोब्स प्रेजेंट होते हैं लंग्स में। तो ये हो सकता है कभी कभी कि जो लोअर लोब है लंग्स का, उस लोअर लोब के पोस्टीरियर पार्ट में, लोअर मतलब जो नीचे वाला लोब है, लंग्स हमारे 2 लोब्स होते हैं ना लंग्स में, तो जो नीचे वाला जो लंग्स का लोब है, इन दैट लोब, in the posterior part of that lobe, sometimes the secretions can get accumulated. It is actually more oftenly the secretions are seen in the lower segment, in the lower lobe at the posterior segment of the lungs. वहां पे secretions बहुत ज्यादा देखे जाते हैं for the post-op bed, for the post-op patients who are in the bed for a longer time. Okay, so इस मेनली चीज को रिकवर करने के लिए दिस पोस्टीरियर बेसल एक्सपेंशन इज डन। इसका प्रोसीजर क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू मेक द पेशेंट टू सिट, पेशेंट को बिठाना है बेड के ऊपर। पेशेंट अगर बैठा है तो मान लो पेशेंट को बिठाया, या फिर उसके बाद पेशेंट को बिठाने के बाद आपको पेशेंट को एक कार्डियक टेबल दे देनी है। कार्डियक टेबल के ऊपर आप पेशेंट को पिलो लगा सकते हो, या फिर कार्डियक टेबल भी मत दो, पेशेंट को एक पिलो दे दो जिसके ऊपर पेशेंट थोड़ा सा लीन डाउन कर जाए। व्हेन द पेशेंट विल बी लीनिंग फॉरवर्ड ऑन अ पिलो, उसके बाद क्या करना है, और हिप्स को स्लाइटली बेंडेड रखना है, हिप्स को आगे को बेंड कर लेना है, पीछे को मतलब बेंड कर लेना है, और पेशेंट को उस पिलो के ऊपर से लीन करना है। ओके, देन यू हैव टू आस्क द पेशेंट, हमने फिर वही चीज किया, पेशेंट का जो लोअर रिब है वहां पे हमने पेशेंट से अपना हाथ हम खुद भी रख सकते हैं, पेशेंट का हाथ भी रखवा सकते हैं। देन यू हैव टू डू द सेम प्रोसीजर एज वी डिड इन द लेटरल कोस्टल एक्सपेंशन। आई होप इट इज क्लियर। सी, इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले यू हैव टू मेक द पेशेंट टू सिट। पेशेंट को बिठाने के बाद आपने पेशेंट को एक पिलो दिया, पेशेंट उस पिलो के ऊपर लीन फॉरवर्ड कर जाएगा। जब वो उस पिलो के ऊपर आ जाएगा, लीन फॉरवर्ड कर जाएगा। लीन फॉरवर्ड करने का मतलब क्या, जैसे हम कार्डियक पोजीशन में क्या करते हैं, कार्डियक टेबल देकर, पिलो देकर पेशेंट को उसके ऊपर ऐसे हाथ रखवा देते हैं, राइट। इसमें हमें क्या करना है, इसमें पेशेंट को पिलो देनी है, पेशेंट को पिलो के ऊपर आ जाने के लिए बोल देना है कि पेशेंट पिलो के ऊपर झुक जाया करके। Okay, and then you have to ask the patient to keep his own hands at the lower ribs, or if the patient is not able to, you can keep your own hand. Then फिर पूरा वही प्रोसीजर रिपीट करना है जो अभी हमने लेटरल कोस्टल एक्सपेंशन में पढ़ा है। ओके, so this was about the posterior basal expansion. Now the next is your right middle lobe और linguala expansion, जो हमारा फिर नेक्स्ट हमारा ये right middle lobe और linguala expansion है। इसमें हमें क्या करना है, द पेशेंट विल बी सिटिंग विद योर हैंड्स प्लेस्ड एट द ईदर साइड्स। पेशेंट बैठा रहेगा, आप अपने हाथों को पेशेंट के दोनों साइड में वापस से लगा लेंगे, लेकिन ये हाथ हमें लोअर रिब पे नहीं लगाना है, ये हमें कहाँ लगाना है, जस्ट बिलो द एक्जिला। जो एक्जिला है उसके नीचे हमें ये हाथ को लगाना है, ठीक है। सो जस्ट बिलो द एक्जिला द हैंड्स विल बी केप्ट, and then we have to follow the same procedure as we were following in the lateral coastal expansion, ठीक है। सी, अब अगर आपके मन में ये क्वेश्चन आ रहा है कि मैम लेटरल कोस्टल एक्सपेंशन से पोस्टीरियर बेसल एक्सपेंशन में क्या डिफरेंस है, तो मैं ये बता दूं, ये डिफरेंस है क्योंकि पोस्टीरियर कोस्टल एक्सपेंशन में हम पेशेंट को पिलो दे रहे थे जिसके ऊपर पेशेंट वाज लीनिंग फॉरवर्ड। ओके, देन राइट मिडिल लोब एक्सपेंशन में हम क्या कर रहे थे, पिलो नहीं दे रहे थे, सेम लेटरल कोस्टल एक्सपेंशन का प्रोसीजर कर रहे थे, लेकिन द हैंड्स, लेटरल कोस्टल में हैंड्स को हम रख रहे थे लोअर रिब पे, यहाँ पे हमें हैंड्स को रखना है जस्ट बिलो द एक्सिला। गॉट इट? सो या, दिस वाज अबाउट इट। ओके, सो आई होप इट वाज क्लियर टू यू। Yeah, this is all about the deep breathing and coughing exercises. I hope the topic is clear to you all, and
I'll also be sharing a video which will show a few things like that. Just that is there in the video. I'll be sharing you the video of just this the breathing which I told you, the that one, gulp one, okay, the glossopharyngeal one. So that one I'll be telling you. I'll be sending a video for that, and the rest I did try to tell you as much I could, because I do not have a dummy here. I cannot be keeping my hands and then showing you, but I did try to show it to you by doing it on myself. So जितना मैं अपने ऊपर करके आपको दिखा सकती थी उतना I did, and I hope everything is clear to you. And still, if you are not clear with any of the topics, you can keep writing your doubts, and the same doubts can be discussed in the discussion class, as I mention it in all my classes. On Saturdays we can discuss it. The notes, I will also be sharing you the notes, and I want you all to make proper notes of it. And why am I asking for the notes? Because the topic is not given in your own book, okay? So yeah, keep writing about it, and I'll be asking for the notes to be sent to me as well, okay? So thank you, class. The next topic I'll be continuing in the next session. Thank you.